एक नौजवान एक दाना बुजुर्ग के पास चला गया नौजवान ने बुजुर्ग से कहा कि आपके इल्म का वो कौन सा सिक्रेट है जो आप इतने खुश हैं इतने अकलमंद हैं लोग आपकी इतनी इज्जत करते हैं दूर दूर से लोग आपके पास आते हैं। मैं इतनी किताबें पढ़ता हूँ इतनी मेहनत करता हूँ फिर भी दुनिया के जंजाल में पंसा हूं बुजुर्ग ने अपने बीवी को पुकारा थोड़ी तो देर के बाद बीवी आई तो बुजुर्ग ने कहा मेहमान आया है आप जाकर इसके लिए केक तैयार करें। बीवी ने कहा ठीक है बीवी इसकी चली गई थोड़ी तो देर के बाद केक तैयार कर लाया बीवी ने कहा केक तैयार है तो बुजुर्ग ने कहा जानू ऐसा करें कि इसके केक के ऊपर के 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 थोड़ा सा बादाम पिस्ते और कुछ कुछ खुशखरूट जरूर डाल देना तो बीवी ने कहा क्या हो बादाम और पिस्ते जो हमने अपने शादी के रखे रखी हुए हैं तो उधर ने कहा हाँ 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 वही वही बीवी चली गई थोड़ी देर के बाद केक के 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 चाय लाकर तो बुजुर्ग ने कहा मुझे पता है कि आपने इसके ऊपर बहुत मेहनत की है आप एक काम करें ही केक घुटा कर गरीबों को दे दो तो बीवी ने कहा ठीक है नौजवान ने देखकर परेशान हो गया उसने कहा अफसोस है इसके के ऊपर तो बुजुर्ग ने कहा कि आपने कहा था कि मैं अकलमंद बनना चाहता तो आप जाकर अपने बीवी से कहें कि आपके लिए केक तैयार कर उसने कहा ठीक है नौजवान उठ गया और दौड़ता हुआ घर चला गया जब घर पहुंचा तो उसकी बीवी अपने सहेली के साथ बातचीत कर रही थी तो लोग गप मशरूफ मसरूफ थे तो नौजवान ने अपनी बीवी से कहा कि मेरे लिए केक तैयार करो बीवी ने कहा देखो मेरी सहेली आई है मैं मशरूफ हूँ वो तो कल का खाना वहाँ पर फ्रिज में भड़ा हुआ है अब कर करके खा लेना नौजवान ने बीवी पे थोड़ा गौसा किया तो बीवी ने अपनी सहेली को घर रवाना किया खाने चली गई तो केक के बजाय उसने कुछ बिस्किट वग़ैरह तैयार किए वो चाय के साथ लाकर शोर के सामने कि के मैंने केक तो नहीं बना सकी जिसकी वजह से मैंने कुछ बिस्किट वग़ैरह बनाए तो उसके नौजवान ने कहा कि आप ऐसा करें ये जो बिस्किट है आप जाकर ग़रीबों को दे दें मेरी हज चाही की कमी थी इतनी मेहनत के बाद मैं जाकर गरीबों को दे दूं और निकल गई निकल गई अब हर दिन जब उसकी बीवी बावरसी जाती थी इस तरह की बातें करती थी उस बहुत ऐसे चपट की बातें करते थी। जब भी वो बॉर्ची खाना चाहती एक बिस्कट उसको याद आ जाती तो नौजवान ने देखा कि पहले तो घर का माहौल सही था फिर भी उससे भी ज्यादा खराब हो गई वो भाग भाग कर वापस बुजुर्ग के पास चला गया उसने कहा आपने मुझे धोखा दिया पहले फिर भी, भी मेरा घर का माहौल तो सही था अब इस के के बाद घर का माहौल और खराब हो गया है तो बुजुर्ग ने कहा याद तो बैठ मेरा जो बीवी है खुशहाली का एक सर चश्मा है तो बुजुर्ग तो नौजवान ने कहा क्या मैं जाकर अपनी बीवी को तलाक दे दू बुजुर्ग ने थोड़ा तो कर कहा आप बहुत आसान रास्ता तलाश करना चाहते हो अकलमंदी को किताबों में ढूंढ रहे हो अकलमंदी को जंग झगड़े और गाली गलोच में डूब रहे अगर आप अकलमंद बनना चाहते हो तो अपनी बीवी को खुश रखो एक दूसरे को समझने की कोशिश करो एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत से पेश आओ अकलमंदी को किताबों में मत ढूंढो अकलमंदी के लिए किताबों की कोई जरूरत नहीं है तो ने कहा, मैं ऐसा नौजवान निकल गया घर के लिए रवाना हो गया रास्ते में उसने एक रेड़ी वाले को देखा कि अंगूर बेच रहा था तो नौजवान चाह कि वो एक किलो अंगूर का खरीदे अपनी बीवी के लिए जिस वक्त वो अंगूर खरीद रहा था तो उसको एक ख्याल आया जब पहली बार शादी के पहले दिन वो दिन जब वो और उसकी बीवी इकट्ठे अंगूर का रहे थे एक दूसरे के साथ मोहब्बत कर रहे थे उन्होंने तो जवान ने अंगूर खरीद कर घर चला घर चला गया अंगूर को साफ किया प्लेट में रखा कि अपने जाकर अपनी बीवी को अंगूर दे दूँगा तोने देखा कि उसकी बीवी सो रही है और उसकी आंखों से आंसू टपक रहे तो उसने अपनी बीवी को नहीं जगाया उसके सामने वो अंगूर रख दी जब उसकी बीवी बेदार हो गई उसने देखा उसके सामने अंगूर रखे उसको याद आ गया शादी के वो दिन जब उसको वो अपने शोर के साथ मोहब्बत करती थी तो जाकर अपने शोर के साथ गिर हो गया तो उसके बाद वो दोनों एक दूसरे को समझने लगे एक दूसरे के साथ प्यार करने लगे एक दूसरे की इज्जत करने लगे और उनके घर में खुशहाली आई कुछ वक्त के बाद दरवाजे पर किसी आदमी ने दस्तक दी ये नौजवान जाकर वो दरवाजा खोला तो यहाँ पर एक नौजवान खड़ा है तो उसने कहा कि मुझे मेरे दोस्त ने आपके पास भेजा है कि आप बहुत बड़े हकलमंद हैं आप मेरी मदद करें मैंने बुजुर्गों के बहुत से कहावते पढ़ी हैं बहुत से सबक आमोज किताबें पढ़ी हैं सिकालों की किताबें पढ़ी हैं लेकिन मेरे घर में खुशहाली नहीं है। मैं दुनिया के जंजालों में फंसा हुआ हूँ अकलमंद नौजवान ने कहा हा कर बैठ जाओ हबी अभी मेरा बीवी बावची में काना तैयार करने लगा